अरे गरीब के बच्ची कहाँ जा रही है? देखो मेरा कितना बड़ा खिलौना, तेरे पास औकात नहीं कि खिलौना खरीद सके। अरे गुड़िया घबराओ मत, चलो मैं इसे भी बड़ा खिलौना बना कर दूंगा। अरे गुड़िया ये देखो रास्ते में कुछ बोतल पड़े, इस बोतल से मैं बना के ही रहूंगा। चलो गुड़िया घर के अंदर जल्दी। मैं सबसे पहले इस बोतल को फ्रेश कर लेता हूँ, ऐसे कोंची से काट लेता हूँ, तब इसके बाद मैं इसे फिपकी से चिपका लेते हैं। अरे भैया आपके वीडियो को कोई लाइक और चैनल को सब्सक्राइब नहीं करता। अरे गुड़िया सभी लोग वीडियो को लाइक और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करेंगे। अरे गुड़िया के लिए अच्छा खिलौना तो बन गया, अब इसमें लाइट जलाना बाकी है। अरे मम्मी ये देखो कितना अच्छा बन गया। अरे गुड़िया लो।